आप धर्म से पेट पालेंगे? नहीं, आप धर्म से पेट पालोगे? मुझे बताओ, नौकरी की बात नहीं करी। ऐसे ही तो लोग हैं, आप लोग जैसे लोग तो लोगों को और भड़का रहे होते हैं। तभी तो आप लोगों को प्रेस फ्रीडम रिपोर्ट 161 आ गई ना। शर्म करिए, जिस पाकिस्तान से तुलना कर रहे हो आप लोग अपनी, वो आपसे ऊपर है आज के टाइम में। ऐसी रिपोर्टिंग करेंगे तो यही होने वाला है फिर। आत्मनिर्भर बनने के लिए नौकरी तो चाहिए मैडम। आत्मनिर्भर मैं खेती करने पहुंचू? आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आप लोग के बीच ऐसे ही वीडियो लाते रहेंगे। धन्यवाद।